लहरपुर कोतवाली क्षेत्र के भदफर चौकी के ग्राम लोनियनपुरवा में खांसी जुखाम बुखार से पीड़ित 30 वर्षीय नवयुवक की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत। परिजनों ने कोरोना वायरस को लेकर युवक की मौत पर आशंका व्यक्त की। उसी के चलते आज मौके पर उप जिलाधिकारी राम दरस राम, क्षेत्राधिकारी उदय प्रताप सिंह, कोतवाली प्रभारी अनिल पांडे, डॉक्टरों की टीम ने मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल की और जांच हेतु युवक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। जानकारी के अनुसार देशराज पुत्र राम नरेश 30 वर्ष जो कि लखनऊ के पास एक भट्टे पर काम करने गया था और लगभग 15 दिन पहले गांव में वापस आया था, तभी से बराबर खांसी जुखाम बुखार से पीड़ित था और अपना इलाज सीएचसी नखा पर करा रहा था। आज दोपहर बाद उसकी मौत हो गई। परिजनों ने इसकी सूचना 112 नंबर पर दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने उच्च अधिकारियों को घटना से अवगत कराया। सूचना पाकर सारे उच्च अधिकारी वहां पहुंचे और उन्होंने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। डॉक्टरों की टीम ने पूरे घर की जांच कर परिवार के 5 लोगों को हेतु सीतापुर अस्पताल भेज दिया। फिलहाल क्षेत्र में हड़कंप व्याप्त।